देखते हैं किस खिलाड़ी की गाड़ी इस बुर्ज के ऊपर से गुजर पाती है। मुझे तो लगता है मेसी की गाड़ी इस बुर्ज के ऊपर से गुजर पाएगी, मगर उसे देखने से पहले जो अपनी माँ से सच्चा प्यार करता है वो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दे। आखिर में सच में मेसी की गाड़ी इस बुर्ज को क्रॉस कर पाती है।